हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं बना रही हूँ भिंडी की सब्ज़ी। मैं आपको बताऊँगी भिंडी की सब्ज़ी सिंपल कैसे बनाई जाती है। बहुत ही जल्दी और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। ये है सुबह का टाइम, बच्चे स्कूल जाएंगे, इसीलिए मैंने सोचा भिंडी की सब्ज़ी बना लेती हूँ। तो हमें क्या क्या चाहिए। मैंने ली थी आधा किलो भिंडी, जिसमें मैंने इसको छोटा छोटा बारीक बारीक कट कर लिया है ऐसे। और हरी मिर्च लिया था 5-6, वो मैंने इसी में कट कर लिया छोटा छोटा। और ये मैंने लिए थे 8-10-12 लहसुन की कलियां, जिनको मैंने बारीक कट कर लिया है छोटा छोटा। और ये लिया है मैंने 2 मीडियम साइज़ का प्याज, जिनको मैंने बारीक छोटा छोटा लंबा लंबा पतला पतला कट कर लिया है। अब हमने लिया है तेल, एक आधी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा। और इसमें हमारा तेल गरम हो चुका है, हम डाल लेंगे इसमें अपना ज़ीरा। ये हमने डाल दिया इसमें ज़ीरा। अब जीरा जब हमारा तड़क जाए तो अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने लहसुन काटा हुआ था बारीक, उसको। वैसे जीरा ऑप्शनल है, अगर आपके पास अजवाइन है तो अजवाइन में ज़्यादा टेस्ट आता है। मेरे पास अजवाइन थी नहीं तो मैं अजवाइन में ही बनाती हूँ, लेकिन आज मेरे पास अजवाइन नहीं था तो इसलिए मैंने जीरा डाल दिया। अगर आपके पास अजवाइन है तो आप अजवाइन का छोंक लगाएं भिंडी में, इससे टेस्ट और ही मतलब अजवाइन से ना टेस्ट बहुत अच्छा निखर के आता है, मतलब बहुत अच्छा निकल के आएगा। अब हमारा लहसुन भून चुका है हल्का सा। जब हमारा लहसुन हल्का सा फ्राई हो जाए तब हम इसमें प्याज डालेंगे। ब्राउन हो गया है, इसमें हम डाल लेंगे अपना प्याज। प्याज को आपको मिक्स करते रहना है ताकि ये इक्वल बने, कहीं से कच्चा कहीं से ना रहे। अब हमारा प्याज हल्का सा मतलब भूनने लगा है, तो हमें इसी टाइम इसमें अपनी भिंडी और जो हमने इसमें हरी मिर्च कट करी थी वो डाल देना है, ताकि भिंडी भी जब साथ में भुनेगी तो प्याज भी भुनता रहेगा इसमें। नहीं तो प्याज ऐसे अगर हम पहले ज़्यादा भून लेंगे तो वो जल जाएगा। तो हमें बस इतना ही भूनना था। अब इसमें हम डाल लेंगे भिंडी। इसको हमें मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा हल्का सा भून जाए तब हम इसमें मसाले डालेंगे। भिंडी हमारी हल्की सी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसमें डाल लेंगे मसाले। मसालों में हम डाल लेंगे हल्दी पाउडर थोड़ा सा, आधी छोटी चम्मच। नमक अपने स्वाद अनुसार डालेंगे, जितना हम खाते हैं और जितना आप लोगों को अच्छा लगे। थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर ध्यान से कम ही डालें क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च भी डाला हुआ है। अब इनको करते हैं हम मिक्स। टमाटर मैंने इसमें अभी डाला नहीं है, टमाटर मैं थोड़ी देर में थोड़ी बाद में डालूंगी, तब हल्का सा मसाले पक जाएंगे हमारे। थोड़ा सा डालेंगे जीरा पाउडर, बिल्कुल चुटकी चुटकी भर।
सारे मसाले रख देंगे पकने के लिए 5 मिनट के लिए, ताकि हमारे मसाले पक जाए। बीच में हमारी भिंडी भी पक जाएगी। और देखिए भिंडी हमारी फ्राई होने लगी है अच्छे से। हमने जो इसमें प्याज कच्चा थोड़ा था वो भी भून चुका है हल्का, और मसाले भी हमारे भून चुके, और भिंडी भी हमारी थोड़ी थोड़ी पकने लग गई है, मतलब पक चुकी है आधे से ज़्यादा। तो एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गई थी कि मतलब जब भी आप मसाले डालें तो हमेशा मीडियम गैस पे डालें करके, और इसको मीडियम ही गैस पे पकाएं। तेज़ गैस पे ये नीचे लग जाएगी और भिंडी आपकी कच्ची रह जाएगी। तो इसको जब आप मीडियम गैस पे पकाएंगे, जब ये पक जाए आधे से ज़्यादा, तो उसको फिर बिल्कुल लो कर दीजिए, बिल्कुल गैस को लो कर देंगे। तो उसके बाद हम इसको अब लो गैस पे ही पकाएंगे, ताकि ये करारी और कुरकुरी बने। तो हमारी भिंडी बनके एकदम मीडियम लो पे जब हम रखेंगे तो करारी बनेगी, और कलर भी इसमें बहुत अच्छा आएगा। मैं आपको एक बार फिर कह देती हूँ कि आप इसको अजवाइन में छोकेंगे तो मतलब इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। मेरे पास आज नहीं था, अजवाइन नहीं था, इसलिए मैंने जीरे में छोंक लगाया है। आप इसको एक बार अजवाइन में छोंक के और लहसुन का छोंक लगा के देखिए, तो बहुत ही टेस्टी भिंडी बनती है। अभी हम देखें इसको, भिंडी हमारी, अब हम इसको पकाना है बिल्कुल लो गैस पे। देखिए हमारी भिंडी हो चुकी है यार हल्की सी। तो अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। आप सोचेंगे मैंने टमाटर क्यों बाद में डाले, मैं टमाटर बाद में ही डालती हूँ। तो ये भी अभी पक जाएंगे इसमें, क्योंकि भिंडी हमारी इसमें करारी और करनी है, तो ये इसमें गल जाएंगे। तो टमाटर आप इसी टाइम पे डालिएगा, पहले नहीं डालेंगे। अगर पहले डाल लेंगे तो आपकी भिंडी थोड़ी लिसी लिसी हो जाएगी, थोड़ी मतलब टेस्ट भी नहीं आएगा और थोड़ी लिसी। तो टमाटर को आप इसी टाइम पे डालिएगा, ये अपने आप गल जाएंगे इसमें। हम 2-3 मिनट बाद देखेंगे हमारे टमाटर गल जाएंगे और भिंडी भी हमारी हो जाएगी तैयार। देखिए अब हमारी भिंडी बनके हो चुकी है तैयार, और टमाटर जो हमने इसमें बाद में डाले थे वो भी पक चुके हैं। तो ये अब बिल्कुल तैयार हो चुकी है। इस टाइम पे हम इसको उतार लेंगे अब। तो गाइज़ आपको अगर मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट में लिखना ना भूलिएगा, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा प्लीज़। तो मैं लेती हूँ आपसे विदा, नई रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। ये मतलब मैंने बहुत ही सिंपल रेसिपी जो मैं घर में जो बनाती हूँ वही मैं आपको बताती हूँ। ये एक बहुत सिंपल तरीका है, जो मतलब देसी तरीका जो बोलते हैं वही तरीका मैं आपको बता रही हूँ। तो इसमें मैं कोई मसाले नहीं डालती अपनी सब्ज़ी में, वही घर के जो हल्दी नमक मिर्च सिंपल जो मसाले हैं उन्हीं मसालों से मैं अपनी सब्ज़ी बनाती हूँ। तो गाइज़ आप प्लीज़ मेरे चैनल को